नहीं। जी? दरगाह वाले से मेरा सूरज मांग रही थी। आप कौन? सूरज की माँ हूँ मैं। आप सूरज की माँ है? बहुत मोहब्बत करती हो सूरज से, ये जानते हुए भी कि दोनों खानदानों के दरमियान बरसों से दुश्मनी चली आ रही है। जी जानती हूँ। तो फिर जानबूझकर क्यों अंगारों को सितारे समझकर छूने की गलती कर रही हो? मैं कुछ समझी नहीं। मगर मैं समझ गई हूँ। तुम सूरज को मोहब्बत का फरेब दे रही हो। जादू कर दिया है तुमने मेरे सूरज पर। पागल कर दिया है तुमने मेरे बेटे को। कल तक जो बाप के सामने आंख नहीं उठाता था, आज वो उनके असूलों से टकराने पर उतर आया है। माँ जी, आप गलत समझ रही हैं। ना तो मैंने सूरज को कोई फरेब दी है और ना ही मैंने उस पर कोई जादू किया है और ना ही मैंने उसको उसके अब्बा के असूलों से टकराने पे उकसाया है। मैंने तो उससे सिर्फ मोहब्बत की है। अमन का दर्स देने वाले इन बुजुर्ग की कसम माँ जी, मुखी के प्यार में कोई खोट नहीं। मैं मान भी लूं कि सूरजमुखी का प्यार सच्चा है, लेकिन सूरजमुखी के ये फासले कभी खत्म नहीं होंगे पुत्र। एक लकीर है दोनों के बीच में। अगर सूरज पार करेगा तो उसे गरूब कर दिया जाएगा, और अगर मुखी पार करेगी तो वो मारती जाएगी। मारे जाएंगे तो क्या हुआ माँ जी? मोहब्बत समेत कब्र के अंधेरों में उतार दिए जाएंगे सूरजमुखी। तो फिर क्या हुआ? कब्र के अंधेरे नफरत के अंधेरों से ज्यादा खौफनाक तो नहीं होंगे ना? नफरत का साथ देने वाले कौन सा लाखों साल जीते हैं? जीना तो उतना ही है जितनी जिंदगी है। तो फिर क्यों ना मोहब्बत में जिए और मोहब्बत के लिए मर जाए। लेकिन ये माँ मोहब्बत के नाम पर अपने पुत्र को कुर्बान नहीं कर सकती। तुमसे पहले तुम्हारे खानदान वाले उसके दुश्मन थे, अब तो उसके अपने घर वाले उसके दुश्मन हो गए। पहले मैं दुश्मनों से महफूज रखने की दुआएं मांगती थी, और अब तो अपनों से भी महफूज रखना मुश्किल लग रहा है। सूरज के बाप से सूरज की जिंदगी सिर्फ मुखी को भूल जाने की शर्त पे मांगी है इस माँ ने। मैं तुझसे तेरी वफा नहीं, अपने सूरज के लिए तेरी बेवफाई मांगती हूँ। ऐसी बेवफाई जिसके बाद सूरज को तुझसे इतनी नफरत हो जाए जितनी सूरज के बाप को तेरे बाप से है। तेरी बेवफाई मेरे सूरज की जिंदगी है। अपनी बेवफाई से मेरे सूरज की जिंदगी मुझे दे दे।
चादर तेरे पाँव में रखी। माँ जी, सूरज के दिल में अपने लिए नफरत पैदा कर दे। आपका बेटा सूरज जिंदा रहेगा माँ जी, और मुखी मर जाएगी, पर आपका बेटा जिंदा रहेगा। सूरज की माँ भी है। दरगाह वाले से मेरा सूरज मांग रही थी। बहुत मोहब्बत करती हूँ सूरज से। ये जानती हूँ कि दोनों खानदानों के दरमियान बरसों से दुश्मनी चली आ रही, तो फिर जानबूझकर क्यों अंगारों को सितारे समझकर छूने की गलती कर रही हो? तुम सूरज को मोहब्बत का फरेब दे रही हो। जादू कर दिया है तुमने मेरे सूरज पर, पागल कर दिया तुमने मेरे बेटे को। कल तक जो बाप के सामने आंखें ही उठाता था, आज वो उनके असूलों से टकराने पर उतर आया है। एक लकीर है दोनों के बीच में, अगर सूरज पार करेगा तो उसे गरूर कर दिया जाएगा, और अगर मुखी पार करेगी तो वो मार दी जाएगी। मोहब्बत समेत कब्र के अंधेरों में उतार दिए जाएंगे सूरज। सूरज के बाप से सूरज की जिंदगी सिर्फ मुखी को भूल जाने की शर्त पे मांगी है समाज। तेरी बेवफाई मेरे सूरज की जिंदगी है, अपनी बेवफाई से मेरे सूरज की जिंदगी मुझे। ऐसी बेवफाई जिसके बाद सूरज को तुझसे इतनी नफरत हो जाए जितनी सूरज के बाप को तेरे बाप से। चादर तेरे पाँव में रखी। सूरज के दिन में अपने लिए नफरत पैदा कर। दरगाह वाले से मेरा सूरज मांग रही थी। तुम सूरज को मोहब्बत का फरेब दे रही हो।
जादू कर दिया है तुमने मेरे सूरज पर, पागल कर दिया तुमने मेरे बेटे को। कल तक जो बाप के सामने आंखें ही उठाता था, आज वो उनके असूलों से टकराने पर उतर आया है। एक लकीर है दोनों के बीच में, अगर सूरज पार करेगा तो उसे हरूफ कर दिया जाएगा। मेरी चादर तेरे पाँव में रखी, सूरज के दिन में अपने लिए नफरत पैदा कर। तेरी आंखों में आंसू? पछतावा, पछतावे के आंसू है। पछतावा? कैसा पछतावा? सूरज, आज मैं तुझसे पहली बार एक सच बोलने आई हूँ। अब तक क्या तू मुझसे झूठ बोलती रही हो? हाँ सूरज, मुखी ने तुझसे जो वादे किए, जो किस्में खाई, वो सब झूठ थे। तो क्या सूरज और मुखी का प्यार फरेब था, धोखा था, झूठ था। नहीं मुखी, बोल दे ये सब झूठ है। नहीं, अगर मुखी ने सूरज को फरेब दिया है तो मुखी के इस फरेब की कसम, सूरज इस फरेब में आ चुका है। झूठ बोला, धोखा दिया तो सूरज ये धोखा और फरेब खा चुका है। झूठ बोला, तुम मुखी के इस झूठ को सूरज अपनी जिंदगी की आखिरी सच्चाई समझ बैठा है। सुल्ताना, सुल्ताना, शेरदिल, क्या बात है शेरदिल? इतनी रात गए, सुल्ताना को क्यों आवाजें दे रहे हैं? अब्बा वो मुखी अपने कमरे में नहीं है। मुखी कमरे में नहीं है? जी चौधरी साहब, मुखी की तरह सुल्ताना? वो जी अपने कमरे में ही होंगे। कमरे में नहीं है वो। कमरे में नहीं तो जी वो इधर ही कहीं होंगी, इधर वो छत पे ना हो कहीं। मैं देखती हूँ जी उन्हें। मैं देखता हूँ मुखी किधर है। ये तेरी खुशफहमी है सूरज। मैंने तुझे सिर्फ मोहब्बत के जाल में फंसाया था, क्योंकि मैं जानती थी तलवार के जख्म तो पड़ सकते हैं पर
प्यार का जख्म नहीं भर सकता। तूने जिसे मुखी की मोहब्बत समझा वो सिर्फ तेरे लिए नफरत थी और बुलंद बख्त के लिए मौत थी। आज के बाद मुझे मिलने की कोशिश ना करी सूरज। मुखी तुझसे नफरत करती है, नफरत करती है, नफरत करती है, नफरत करती है। सूरज ने कभी वापसी का सफर नहीं किया। सूरज दिन को लेकर निकलता है और उसे लेकर ही गरूब हो जाता है। मुखी मौत है या जिंदगी, जब तक मुखी की नफरत मोहब्बत में नहीं बदल जाती तब तक मुखी सूरज के साथ रहे।